क्या आपको पता है हमारे देश में जितनी भी नदियां हैं उनका बहाव पश्चिम से पूर्व की ओर है, लेकिन देश में एक ऐसी नदी भी है जो बिल्कुल विपरीत बहती है। जी हाँ, हमारे देश में एक ऐसी नदी भी है जो पश्चिम से पूर्व न बहकर पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। इस नदी का नाम है नर्मदा। यह एकमात्र ऐसी नदी है जो बंगाली खाड़ी में न गिरकर अरब सागर में गिरती है। नर्मदा नदी के उल्टा बहने के पीछे पुराणों में कई कहानियां बताई गई हैं, जिसमें सबसे प्रचलित कहानी है कि नर्मदा की शादी सोनभद्र से होने को थी, लेकिन सोनभद्र नर्मदा की सखी जोहिला से प्रेम करते थे। इससे क्रोधित होकर नर्मदा ने आजीवन कुंवारी रहने और विपरीत दिशा में बहने का निर्णय लिया।